तोता और उसका बच्चा बर्फ को लाते हैं और उसी बर्फ से बस बनाते हैं। बस बनकर तैयार हो जाती है। अब तोता और उसका बच्चा बस में पैसेंजर बैठाते हैं और गांव छोड़ने जाते हैं। इसी तरह हर रोज तोता बस चलाते हैं और खूब पैसा कमाते हैं। एक दिन दोनों घर आते और ठंडी जूस पीते हैं और आराम से घर में सो जाते हैं। तभी बाहर आइस बस के पास एक लाल तोता आता है और बस को चुराकर भाग जाता है। तोता जैसे ही बाहर देखता है तो तुरंत पुलिस को कॉल कर देता है। पुलिस बाइक से आती है और लाल तोता को गिरफ्तार करके बस को तोता को लौटा देती।